मैंने नया प्यार सेट किया था हाइट और ऑफलाइन का। ये भी देखिए कैसे ये मिक्स सॉफ्ट फूड कैसे खा रहे हैं बहुत ही शौक से। सभी लोग बहुत ही शौक से खा रहे हैं सॉफ्ट फूड को। आशा करती हूँ वीडियो आप सभी लोगों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आ रहा है। बाकी इनको भी दिया हूँ, ठीक है, आप लोग देख सकते हैं इनके पास भी है। नमस्कार दर्शक बंधुओं, मैं सोमेन। आज आपको दिखाऊंगा कि जो लाभबट बजरी और कॉकटेल का जो सॉफ्ट फूड मैं यूज़ कर रहा हूँ समर में, उसके बारे में ही आज आपसे बात करेंगे। तो देखिए मैंने बहुत सारे जो वेजिटेबल्स मिक्स है और कुछ जो बीज टाइप जो है उसको मिक्स किया हूँ, ठीक है। बेसिकली ये मैं दे रहा हूँ, मतलब देना स्टार्ट कर रहा हूँ समर में। विंटर में जो था मैंने सिर्फ आप इसे देख सकते हैं, सिर्फ ये जो बीज था इसको दिया था मैंने सिर्फ विंटर में, ठीक है। ये लंबा लंबा होता है और ये गाजर बस देता था। तो अभी समर आ रहा है तो इसे आप दे सकते हैं। और इन जो चीज़ था गाजर और ये बीन्स, ठीक है, इसको भी आप ऐड कर सकते हैं वेजिटेबल के साथ। और बात करते हैं जो बीज होता है जो सॉफ्ट फूड लवर्स को, कॉकटेल को, बजरी को, कुनौर वगैरह को देते हैं, उसको ज़रा देख लीजिए। इसमें आप सभी को मालूम होगा ये जो चीज़ है ये कले चने होता है। और इसको देख लीजिए, नोटिस कर लीजिए, इसको पीनट्स बोलते हैं। जो हम लोग पीनट्स फ्राई करके खाते हैं वो पीनट्स होता है। ऐसा बड़ा बड़ा बक्से में होता है पीनट्स। वो कच्चा मिलता है मार्केट में, या कोई भी एक पंसारी की दुकान या कोई भी एक जो मार्केट में आपको मिल जाएगा। तो ये बेसिकली कच्चा अवस्था में मिलता है। इसे पानी में 1-2 दिन भिगो देंगे तो एक दिन या 14-15 घंटे या 12 घंटे भिगोने के बाद ये कुछ इस तरीके से लग गया। पहले रेड रेड होता है। और इसको तो आपको मालूम ही है ये की चीज़ क्या है। ये गेहूँ है, बेसिकली गंदम जिसे बोलते हैं, व्हीट। तो और इसके साथ एक और चीज़ है जिसे मटर बोलते हैं, ठीक है। ये देखिए मटर, ये भी भिगोया हुआ है, ठीक है। तो 1, 2, 3 और 4 चीज़ें इसमें मिक्स है भिगो के, ठीक है। ये लवर्स के, बिजली के, कॉकटेल के ब्रीडिंग के लिए बहुत अच्छा होता है, ठीक है। और सॉफ्ट फूड के तौर पर भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा प्रोटीन मिलेगा इससे। जो भी बर्ड्स के शरीर में जो भी कमियां होगी, जो सीड से पूरी नहीं होती, वो इससे पूरी हो जाएगी, ठीक है। आप इसे यूज़ कर सकते हैं, अपने रिंग नेक वगैरह को भी दे सकते हैं, ठीक है। जिनके पास बैन आइटम हो, फ्लैमेट या रिंग नेक, उससे भी आप दे सकते हैं। मैं देता हूँ, बेसिकली वो बैन आइटम होता है। तो इसे मिक्स करते हैं, जैसे कि मैं मिक्स करके दे रहा हूँ। मैं नॉर्मली मिक्स करके देता हूँ। और इसकी क्वांटिटी की बात की जाए तो बहुत से लोग बोलेंगे कि इसको किस हिसाब से देना है, तो आप अपने हिसाब से दे सकते हैं। जैसे कि मैं इसमें जो पीनट्स है इसको ज़्यादा करके रखा हूँ। मान लीजिए कि 100% में पीनट्स है 60%, ठीक है। और बाकी के जो 30% है वो कले चने हैं, ठीक है। ऐसे हिसाब से मैंने इसे किया है। गेहूँ जो है कि ये बहुत कम है, ये गंदम जो है कि ये बहुत कम है, ठीक है। 10% या 5% या 7% ऐसे बोल सकते हैं। बाकी जितना है सब मटर है, मटर और कले चने है। और पीनट्स थोड़ा ज़्यादा है क्योंकि इसमें बहुत सारे प्रोटीन होती है, तो इसमें मैंने पीनट्स को थोड़ा ज़्यादा रखा है। आप अपने लवर्स के हिसाब से ही इसको बनाइएगा और दीजिएगा। चलिए पूरा ही देखो। तो मेरा जो कॉकटेल लवर्स है उसके लिए इतना काफ़ी होगा, ठीक है। इसको अच्छे से मिक्स करते हैं और बर्ड्स को देते हैं। जिनके लवर्स या कॉकटेल में जितने छोटे छोटे बच्चे हैं तो इसे आप दे सकते हैं, बहुत ही अच्छा होता है। या फिर जिनके अंडे जो इनफर्टाइल अंडे देती है बार बार, इसे आप दे सकते हैं ऐसे खाना, तो उसको बहुत अच्छा लगेगा। और जिनका पास क्नोर वगैरह है तो उनको फ्रूट और ऐसे सॉफ्ट फूड डेली बेसिस पे देना चाहिए। फ्रूट्स वगैरह, ग्रेप्स हो गया, एप्पल हो गया, उसे देना चाहिए। लेकिन नॉर्मली लवर्स को आप ऐसा फ्रूट मिक्स और मिक्स जो बीज है ये मिक्स करके आप दे सकते हैं, बहुत अच्छा होता है उनके लिए। तो चलिए बर्ड्स को देते हैं और आपको दिखाते हैं कैसे वो लोग खा के एंजॉय करते हैं। ये देखिए दोस्तों कैसे ये लोग मज़े से खा रहे हैं। स्पेंगल बजरी है बेसिकली ये। इसका प्रोग्रेस का वीडियो का आपको दिखाया था लास्ट बार। इस बार ये सेकंड क्लच निकल चुका है।
4-5 बच्चे इसके भी हुए हैं। और देखिए ये किस तरीके से हैप्पी से खा रहा है पीनट्स को, कलेचने को, गेहूं को। बहुत से लोग बोलते हैं आप ऐसा फ्रूट बनाते हैं, फ्रूट का या सीड मिक्स का वीडियो, बर्ड्स को देख के दिखाते नहीं है, सॉफ्ट फूड का कोई वीडियो बनाते हैं तो देखिए मैं मेरे बर्ड्स को दिया हूँ और ये सब लोग गाजर वाजर को कैसे आराम से खा रहे हैं शौक से। लवर्स को भी आपको दिखाते हैं, वो भी कैसे शौक से खा रहे हैं। तो देखिए दोस्तों ये जो है कि लवर्स हैं, ये भी कैसे खा रहे हैं। देखिए देख सकते हैं आप लोग ये कैसे खा रहे हैं गाजर को, कैसे सॉफ्ट फूड को, जो कलेचन है, पीनट्स है, मटर है, कैसे शौक से खा रहे हैं ये लोग। देखिए तो इसे आप सॉफ्ट फूड को आप लवर्स को दे सकते हैं, बिजली को, कॉकटेल को, सभी को बिजली को आराम से दे सकती हैं, सभी लोग खाएंगे। ठीक है, हफ्ते में 3-4 बार दे सकते हैं, या फिर डेली अगर देना चाहे तो डेली दे सकते हैं। डेली देना थोड़ा महंगा हो जाएगा, आप हफ्ते में 2-3 बार दे सकते हैं। अगर बच्चे हैं तो उसको रोज ही दे सकते हैं। ठीक है, ऐसा फ्रूट वेजिटेबल्स और ऐसे बीन्स बीजों को मिक्स करके आप दे सकते हैं।